नमस्कार, मैं हूं अरुण शर्मा। आप देख रहे हैं आपका डॉक्टर। आज इस खास कार्यक्रम में हम बात करेंगे बदलते मौसम के साथ हमारे आसपास पनपती तमाम बीमारियों के बारे में। और आपके तमाम सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ एक खास विशेषज्ञ भी जुड़ेंगे। लेकिन जिस तरीके से बारिश का मौसम चल रहा है, ऐसे में बहुत सारी बीमारियां स्वतः ही पनपती हैं। बारिश का मौसम जैसे जैसे जाता हुआ समय आएगा, वैसे वैसे बारिश के इस पानी के खड़े हो जाने से बहुत सारे मच्छर भी पनपते हैं और उन मच्छरों की वजह से डेंगू मलेरिया जैसी बहुत सी बीमारियां भी हो जाती हैं। इसके अलावा खुजली जैसी तमाम समस्याएं भी सामने आती हैं और इचिंग के से परेशानी जो है वो लगातार बढ़ती हुई दिखाई भी देती है। तो ये तमाम ऐसी समस्याएं हैं जो बदलते मौसम के साथ खासतौर पर बारिश के इस मौसम में हमारे सामने आती हैं। तो इनसे कैसे बचा जाए, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो अपने खाने पीने में ऐड ऑन कम कर सकते हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे हम बचकर अगर चलें खाने पीने की उन चीज़ों से, तो हम अपनी सेहत को सही बना करके चल सकते हैं। इसके अलावा कोरोना वायरस का ऐसा समय भी है, तो उसको लेकर भी किस तरीके के एहतियात बरते जा सकते हैं, उसके बारे में आज बात करेंगे। डॉक्टर राजेंद्र हमारे साथ जुड़ गए हैं उनसे, और आपके तमाम सवालों का वो जवाब देंगे। आप हमसे सवाल पूछ सकते हैं, हमारे टेलीफोन नंबर फ्लैश हो रहे हैं आपके टेलीविजन स्क्रीन पर। तो इनमें से किसी भी नंबर पर आप हमें फ़ोन करें और डॉक्टर राजेंद्र से जो भी आप सवाल पूछना चाहते हैं आप पूछ सकते हैं। डॉक्टर राजेंद्र, आपका स्वागत है, आप हमारे साथ जुड़े इस खास कार्यक्रम में। और सबसे पहले तो सर हमें यही बताइए, हालांकि बारिश का ये मौसम है, बहुत ज़रूरी है बारिश भी हर एक इंसान के ही नहीं बल्कि हर एक पशु पक्षी हो या पेड़ पौधे हों, सभी के लिए, पूरी धरती के लिए ज़रूरी है बारिश का होना। तो बारिश का मौसम है, लेकिन उसके साथ साथ हमारे सामने थोड़ी ये समस्याएं भी आ जाती हैं कि मच्छरों का पनपना है या और दूसरी समस्याएं हैं इस मौसम में खास तौर पर देखी जाती हैं। तो मोटे तौर पर आप हमें बताएं कि ज़्यादातर कौन सी समस्याएं अमूमन आप लोगों के सामने आती हैं इस मौसम में। नमस्कार सबको। जी और आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया। बारिश के मौसम में विभिन्न तरह की बीमारियां उत्पन्न हो जाती हैं, जी, परंतु मैं उनसे हटकर थोड़ी बात करना चाहता हूँ। ज़रूर सर। बारिश के मौसम में बीमारियों के अतिरिक्त हम्म। आपने देखा होगा कि सड़क पर चलने पर जो वाहन आप चलाते हैं, हाँ चाहे वो मोटरसाइकिल हो या और अन्य वाहन हो, हाँ। तो उसमें फिसलन हो जाती है, हम्म। तो एक्सीडेंट के चांस भी ज्यादा बढ़ जाते हैं। बिल्कुल। बीमारियों के अतिरिक्त बात है। जी जरूर, और सही इस बात। बारिश के मौसम में इसलिए आपको वाहन बड़े सतर्कता के साथ चलाना है हम्म। और ज्यादा स्पीड पे नहीं चलाना है जी और हेलमेट लगा के चलाना है। जी। इसी के साथ में अब जो आपने प्रश्न किया, बारिश के मौसम में बीमारियों से संबंधित, तो हम देखते हैं कि भोजन के लेने से क्या क्या बीमारियां होती है। जो घर में लेते हैं तो उसमें क्या प्रिकॉशन लें और घर से बाहर में क्या प्रिकॉशन। हाँ। हम कोई भी खाना खाएं, भोजन पदार्थ खाएं, तो उसको लेने से पहले हम हाथ अवश्य धोएं। बारिश होने से वातावरण में एक तरह से नमी आ जाती है जी और इन्फेक्शन बढ़ जाता है। कीट पतंगे जो है उनकी संख्या बढ़ जाती है। तो इसलिए आप कोई भी खाना खाएं, कैसे भी भोजन लें, तो उससे पहले हाथ धोएं, साफ सफाई रखें। और बाहर आप देख रहे होंगे कि जहाँ दुकानों पर हम मिठाई ले रहे हैं, तो मिठाइयों पे मक्खियां बैठी होती हैं, तो उनसे बचने के लिए आपको खुली चीज ना खाएं। जो फल होते हैं वो कटे हुए फल होते हैं और उनसे मक्खी बैठती है और मक्खी बैठने से इन्फेक्शन आता है। तो उससे हैजा, दस्त होना, हाँ। उल्टी होना, पेट में मरोड़ उठना, ये सब बीमारियां होती हैं। इसके अतिरिक्त जो पीलिया और हेपेटाइटिस, ये बीमारियां आ जाती हैं। तो इसके लिए आपको बड़ी सावधानी से भोजन को लेना है और बाहर खुली हुई चीजें ना खाएं। आपने काफ़ी महत्वपूर्ण बात डॉक्टर साहब कही है, और मुझे लगता है कि ये सबसे अच्छी बात है कि जो आप बता रहे हैं कि एक तो बीमारी होने के बाद के जो उसके ट्रीटमेंट हैं उसके बारे में तो हम बात अक्सर करते ही हैं कि किस तरीके से वो ट्रीटमेंट हो और तमाम डॉक्टर्स बताते हैं। लेकिन आपने जो बात सर कही है वो इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि बीमारी नज़दीक आए ही ना,
हम वहां पर ही अपना ध्यान रख लें। और दूसरा, आपने एक शुरुआत में जो बड़ी महत्वपूर्ण बात कही कि बारिश के इस मौसम में फिसलन हो जाती है जिससे दुर्घटनाएं बढ़ जाती हैं, तो हेलमेट लगा करके चलें और अपने वाहन को बहुत धीमी गति में ही चलाएं। ये एक अच्छा मैसेज है जो खबरफास्ट के इस मंच के जरिए आपने डॉक्टर साहब दिया है। एक दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, उसके बाद हम आपसे और भी बात करेंगे। ओम प्रकाश हैं फरीदाबाद से हमारे साथ। ओम प्रकाश जी, आप जुड़ गए हैं कार्यक्रम में, अपना सवाल आप डॉक्टर साहब से पूछ सकते हैं। ओम प्रकाश जी, आप सुन पा रहे हैं? हाँ जी, हाँ जी। आप सवाल पूछ सकते हैं, आप जुड़ गए कार्यक्रम में। आप अपने टेलीविजन की आवाज को म्यूट पर रखें सर, अपने टेलीविजन को म्यूट पर रखें। मेरे को जो है ना, हाँ जी, सुन पा रहा हूँ जी। आप अपने टेलीविजन के को म्यूट कीजिए, आवाज उसकी कम कीजिए। डॉक्टर साहब, मेरे को जो है बरसात के दिनों में खारिश हो जाती है और अच्छा जी, अच्छा जी। डॉक्टर साहब, मेरे को बरसात के दिनों में खारिश हो जाती है। चलिए ठीक है। आप इचिंग से परेशान है बारिश के मौसम में। डॉक्टर साहब, क्या ये बीमारी अमूमन बहुत कॉमन मानी जाए? क्योंकि इस मौसम में जैसा आपने पहले जिक्र किया कि नमी जो है वातावरण में हो जाती है, जिसकी वजह से इस तरीके से इन्फेक्शन होना। हमारे पास जो पेशेंट आते हैं जी उसमें कम से कम 25 से 30% पेशेंट बारिश के मौसम में स्किन डिजीज के, जी। मतलब चमड़ी के रोग के बढ़ जाते हैं। उसका एक कारण यह है नमी। नमी से क्या होता है, जब हम जैसे स्नान कर रहे होते हैं, उसका कारण, मेन कारण क्या है कि वो फंगल इन्फेक्शन है। हाँ जब हम नहा रहे हैं, हमारे शरीर में नमी है, हम क्या करते हैं, नहाने के बाद तौलिया से बहुत अच्छी तरह से अपने शरीर को साफ नहीं करते। इसलिए हम जब कभी कोई भी व्यक्ति नहाए, उसके बाद शरीर के हर अंग को रगड़ रगड़ कर सूखे तौलिए से अच्छी तरह से पूरे शरीर को, जांघों में, बगलों में, ये जो स्थान जहाँ हम बिल्कुल नहीं साफ करते, हाँ। उनको रगड़ रगड़ के आप जब साफ करेंगे तो उससे ये खारिश की बीमारी नहीं होगी। क्योंकि जो फंगस होता है हाँ, वो हाँ। कहीं पर आता है जहाँ नमी होती है। हाँ अब आपने साफ नहीं किया सही तरह से तो क्या होगा, फंगस आएगा, और फंगस आने से वो टीनिया कापुलिस ये बीमारी होती है, वो डेवलप हो जाती है, और सिर में होगी तो उसको टीनिया कैपिटिस कहते हैं। तो इसलिए नाखूनों में भी खराबी आ जाती है, आपने देखा होगा, जी। औरतों के नाखूनों में भी खारिश हो जाती है। तो मेनली जांघों में, पेट पर और सिर पर ये बीमारी नमी की वजह से होती है। इसलिए आप नमी से बचने के लिए सूखा रखें बदन, और उसको रगड़ रगड़ के साफ करें शरीर को, और संबंधित चिकित्सक से उसका इलाज कराएं। डॉक्टर साहब, एक चीज़ और आप बताइए इसमें, क्योंकि अक्सर लोग इस चीज़ को अवॉइड करते हैं। जो आप बता रहे हैं ये तो हालांकि हमारे ऐसी एक आदत में शुमार होना चाहिए कि हम अपने शरीर को अच्छे से सूखे तौलिए से साफ करें, और ख़ासतौर पर ऐसे मौसम में जब नमी हमारे वातावरण में है। लेकिन उसके बावजूद भी लोग ज़्यादातर ध्यान नहीं रखते, और फिर जहाँ खारिश होती है वहाँ पर ज़्यादा खुजा लेने से और ज़्यादा समस्याएँ बढ़ जाती हैं। उस तरीके के पेशेंट्स भी आप लोगों के पास आते होंगे, तो किस तरीके की चीज़ें और हैं जिसका और ध्यान रखना चाहिए? अगर शुरुआती स्टेज पर उसे अवॉइड कर दिया किसी ने, तो बाद में और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं वो घर पर ही उपचार अपना सही तरीके से कर सके? नहीं, एक तो ये है, रगड़ने की जो है, जो तौलिया से उसकी आदत को ना छोड़े। हाँ मैंने उसको एक नाम दिया है, हाँ। रगड़ना थेरेपी। आपको एलोपैथी में थेरेपी होती है ना, जी ऐसे तो फिजियोथेरेपी होती है, हाँ। ऐसे इसको रगड़ा थेरेपी कहते हैं हम। जी मैं अपनी भाषा में कहता हूँ रगड़ा थेरेपी। आप रगड़िए शरीर को, हाँ एक बात। हाँ। दूसरी बात, एंटी फंगल ऑइंटमेंट आता है, क्लोट्राइनाजोल, जी है नहीं, इससे माइक्रोजोल, हाँ ये ऑइंटमेंट लगाते हैं। हाँ। उसके साथ फंगस को खत्म करने की दवाई आती है फ्लूकोनाजोल, 150 मिलीग्राम की गोली आती है। चाहे आप हफ्ते में 2 बार ले लें या 3 बार ले लें, तो आपको उससे राहत मिलेगी और खारिश से आराम मिलेगा। दूसरी चीज क्या है, एक और बीमारी होती है स्केबीज। वो स्केबीज बीमारी जाड़ों में ज्यादा होती है, और ये आपके जो नमी के समय में तो होती है, क्योंकि कपड़ों में उसमें ये कीटाणु लग जाते हैं, और वो जब सोते हैं तो रात में हमें उसमें शरीर में आते हैं, तो इसमें
खुजली होती है शरीर में। तो इसके भी इसके लिए अलग से बीबी लोशन होता है, उसको लगाना होता है। और नहाने के बाद रगड़ना जरूर है शरीर को। रगड़ेंगे तो शरीर में जो चमड़ी में कीटाणु है वो आपके निकल जाएंगे। निकल जाएंगे और दवाई अच्छी तरह से असर करेगी। हाँ वो जब चमड़ी वहां से हल्की सी रगड़ने से एक्सपोज होगी, जी। तो वहां पर जब दवाई लगाएंगे तो वो इफेक्टिव होगी। और डॉक्टर साहब उससे अलग अगर बात करें तो जो रगड़ा थेरेपी आप बता रहे हैं, तो पहली बात तो ये अगर लोग इसे अपनी आदत में शुमार कर लेंगे तो फिर किसी तरीके की इचिंग की खारिश की समस्या पहली बात तो आएगी ही नहीं। हाँ होगी ही नहीं। और हाँ। जो छिद्र जो है बंद हो जाते हैं ना, हाँ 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 तो सब आपके खुल जाएंगे। हाँ। नंबर एक बात। हाँ। दूसरा, रक्त का संचार बढ़ेगा। जी रगड़ने से क्या होता है, जी। रक्त का संचार बढ़ता है। और रक्त का संचार बढ़ने से क्या होगा कि आपकी जो स्किन सही रहेगी। तो ये बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी डॉक्टर राजेंद्र हमारे साथ जुड़े हुए बता रहे हैं। और आपका भी अगर कोई सवाल है तो आप भी हमसे पूछ सकते हैं। हमारे टेलीफोन नंबर लगातार आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, उनमें से किसी भी नंबर पर आप हमें फ़ोन करें, डॉक्टर साहब से आप अपने सवाल पूछ सकते हैं। डॉक्टर साहब और इसके अलावा ऐसी क्या क्या समस्याएं हैं जो अमूमन जैसे आपने ये बताया तो कुछ मेरी भी जिज्ञासाएं हैं, और जैसे कि आप बता रहे हैं बड़े सामान्य और सरल चीज़ें आप बता रहे हैं, तो ऐसे में कुछ और ये भी हमें बताएं ताकि हमारे दर्शक और समझ सकें कि इस मौसम में खास तौर पर हम और कौन कौन सी चीज़ें अपनी आदतों में शुमार कर सकते हैं, खासतौर पर अपने खाने में कौन सी चीज़ों को शुमार कर सकते हैं जिससे कि हम बीमारियों को अपने नज़दीक आने से पहले ही रोक सकें। हाँ, अच्छा, नमी के मौसम में या बरसात के मौसम में इन्फेक्शन ज्यादा फैलता है। हाँ गंदगी की वजह से। तो इसलिए आप खाना समय से खाएं और लिमिटेड खाएं। और कभी बाहर खाना भी पड़े तो आप सिर्फ फल खाएं। ऐसे फल खाएं जो कटे हुए ना हो, और आप खुद उसे, जैसे केला है उसे छील के खाएं जी। कोई परेशानी नहीं होगी आपको। ऐसे जो संतरा है वो ले सकते हैं। और इसके अलावा क्या है, गर्म पदार्थ खाएं। गर्म जो उबली हुई चीज होती है तो उससे कीटाणु मर जाते हैं। तो आपको दस्त नहीं होगा, हैजा नहीं होगा, टाइफाइड नहीं होगा। इन चीजों से बचेंगे आप। दूसरी बात क्या है कि खाने के अलावा हमें अपना रहन सहन भी सही करना पड़ेगा। हम अगर खाट पर सोते हैं रात को तो मच्छर काटेंगे आपको। तो मच्छर काटने के से बचने के लिए आपको मच्छरदानी में सोए तो ज्यादा बेहतर है। क्योंकि आजकल केमिकल जला के हम लोग सोते हैं, जैसे कि हम मच्छर की अगरबत्ती जलाते हैं जी। या आप जो है ऑयल लगाने के अलावा केमिकल जलाते हैं। तो इस तरह से उससे क्या होता है कि हमें अन्य बीमारी हो जाती है। मच्छर भाग जाते हैं तो बीमारी और भी पेस्टिसाइड से लग जाती है। तो इसलिए हमें मच्छरदानी का यूज करें। तो मक्खी है, मच्छर है, इनसे आप बचेंगे, आराम से सोएंगे। तो इस तरह से भोजन भी आप जो है गर्म और ताजा भोजन, गर्म भोजन, रखा हुआ भोजन ना ले। अन्यथा पेट की बीमारी हो सकती है। हाँ। टाइफाइड हो सकता है, लिवर की हो सकती है बीमारी, या आपको दस्त हो सकती है, उल्टी हो सकती है। हाँ हाँ, ये एक चीज़ डॉक्टर साहब, इसी के बारे में मैं एक चीज़ और आपसे जानना चाहता हूँ। ये हम स्पेसिफिक ऐसे मौसम की जिसमें नमी है इसकी बात कर रहे हैं, और ये बात क्योंकि कही जाती है कि हम ज़्यादा समय तक रखा हुआ भोजन, खासतौर पर फ्रिज का रखा हुआ भोजन अवॉइड करें तो ज़्यादा बेहतर है। और अगर इस मौसम में हम ऐसा कोई भोजन लेते हैं जो काफ़ी पहले देर का बना है या फ्रिज का रखा है, वो ज़्यादा इस मौसम में और ज़्यादा नुकसान करता है, या एक सामान्यतः साल भर के हर मौसम में ये चीज़ें बराबर ही नुकसान करती हैं? सही कह रहे हैं आप। तो इसलिए रखा हुआ भोजन न ले, ताजा भोजन ले, गर्म भोजन ले। और बाहर कहीं पर खाना भी पड़े तो आप फल खाएं तो ज्यादा, सलाद खाएं, फल खाएं, ये चीज ज्यादा। ठीक है डॉक्टर साहब, दो दर्शक और हमारे साथ जुड़े हैं। किशन है हमारे साथ पलवल से, और तेजपाल हैं, तेजपाल भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। किशन, पहले आप बताएं, आप जुड़ गए हैं, अपना सवाल आप डॉक्टर साहब से पूछ सकते हैं। मैं पूछूंगा कि मेरी मिसेज के पैर पर जो है वो एक्जिमा है, उसका कोई इलाज है? जी, एक्जिमा जो है बीमारी के पैर काले काले धब्बे हैं। ठीक है, वो डॉक्टर साहब आपकी बात का जवाब दे रहे हैं किशन जी। डॉक्टर साहब बताएं। किशन जी, ये एक्जिमा है, पुरानी बीमारी है आपकी। और इसके लिए आप अपने जो जूते हैं उनकी नमी में देखिए, नमी तो नहीं रहती उसमें।
और मोजे हैं उनको भी आप बदलें डेली, और ज्यादातर प्रयास करें कि हम जो है सूती मोजे पहने, और रात को सोने से पहले इस पैरों को आप अच्छी तरह से गुनगुने पानी से धोएं और उसको फिर रगड़ें। तो ये रगड़ा थेरेपी जो है स्किन के लिए सबसे अच्छी है। और एक अलग से तौलिया इसके लिए रख लें। अच्छी तरह रगड़ने के बाद इस पर दवाई लगानी होती है, जो भी दवाई आपके देते हैं डॉक्टर, क्योंकि देखने के बाद पता लगता है कि कौन सी दवाई इसमें दी जाएगी, उसको लगाएं। और जब सुबह को नहाने के बाद फिर वही इसको सूखा रखना है, रगड़ कर इसको सुखाना है और फिर दवाई लगानी है। फिर सूती जो है मोजे पहन के फिर जूते पहनिए। जूते गीले ना रहे, ज्यादा पसीना आने से भी यह बीमारी बढ़ जाती है। दूसरी बात क्या है कि आप नीम के पत्ते होते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, ये देसी इलाज, नीम के पत्ते और शीशम के पत्ते, इनको आप जो कपोले होती है उसके नए पत्ते होते हैं, उनको लेके आप कम से कम 5-5 पत्ते लेके इस तरह से उसको अच्छी तरह से धो के उसकी चटनी बना लीजिए और उसकी गोली बनाकर आप रोजाना लीजिए। तो आपको जो चमड़े की बीमारी होती है वो नीम और शीशम के जो पत्ते होते हैं उससे बहुत जल्दी सही होती है। तो लगाने की दवाई अंग्रेजी लगा सकते हैं आप, और खाने में ये देसी दवाई यूज कर सकते हैं और आपको अवश्य लाभ देगा। तेजभान है हमारे साथ डॉक्टर साहब, एक और दर्शक है। तेजभान जी, आप जुड़ गए हैं, अपना सवाल आप पूछ सकते हैं। तेजभान, आपको आवाज अगर मिल रही है तो आप अपने टेलीविजन की आवाज को पहले कम कीजिए या म्यूट कर दीजिए, उसके बाद अपना सवाल आप पूछ सकते हैं। चलिए, लगता है आवाज़ नहीं जा रही है उन तक। डॉक्टर साहब, एक सवाल मेरा आपसे और ये है, क्योंकि आप जिस तरीके से चीज़ें बता रहे हैं, हम अक्सर देखते हैं कि बहुत सारे डॉक्टर से जब भी हम बात करते हैं तो वो अक्सर बड़ी बड़ी और ऐसी दवाइयों के बारे में बताते हैं जिनके बारे में सुना नहीं होता है। लेकिन आप जिन चीज़ों के बारे में बता रहे हैं वो अपने आप में बेहद कारगर हैं, और जिस तरीके से आपने बताया कि और उसका हमारे आसपास ही वो सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, जैसे नीम और शीशम के पत्ते का आपने बताया, ये चीज़ें कितनी कारगर हमारे शरीर को ठीक करने या बीमारियों को ठीक करने में काम आती हैं। इसके अलावा आप डॉक्टर साहब हमें ये भी बताइए, क्योंकि ये जो महामारी पूरे देश पूरी दुनिया में फैली है कोरोना की, इसके बाद हमने देखा कि ब्लैक फंगस, वाइट फंगस जैसी और बीमारियां भी आ गई। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं ये किस तरीके से एक दूसरे से इंटरलिंक्ड हैं, और कैसे हम अपने इम्यून सिस्टम को ऐसा बेहतर बना करके रख सकते हैं कि अगर कोई भी वायरस आता है तो पहले तो वो हमें अटैक ना कर पाए, और अगर अटैक करे भी तो हम आसानी से हमारा शरीर जो है उससे लड़ते हुए सही रहे। देखिए, मैं बताऊं आपको, हम बेसिक चीज सब, हाँ जो आपने मुझसे बात कही जी। कि आप बेसिक चीज बता रहे हैं, तो मैंने पिछले 40 साल से अपनी प्रैक्टिस में ये चीज डेवलप करी, क्योंकि मैं एक जो है ग्रामीणों के लिए और गरीब तबके के लिए कार्य कर रहा हूँ। हाँ और मैं फ्री ऑफ कॉस्ट करता हूँ जी इलाज। जी। तो मैंने ये देखा कि ज्यादा महंगी दवाई कोई खरीद नहीं सकता, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट उनका इलाज कर रहा हूँ। तो मैं उनको ऐसी ही बात बताऊं तो फ्री ऑफ कॉस्ट उनकी उपलब्धि हो जाए। जी। तो इसके लिए मैंने क्या करा है कि जैसे आपने बताया फंगस और वायरस, हाँ तो ये बेसिक चीज समझिए आप। बेसिक चीज क्या है कि फंगस तब होगी जब जहाँ नमी हो। हाँ ये बहुत बड़ी छोटी सी चीज हाँ है तो छोटी पर बहुत बड़ी है, जी। क्योंकि ये अगर जिसकी समझ में आ गया तो वो उस चीज को नमी नहीं रखेगा। जैसे नाक है, हाँ नाक में नमी रहेगी तभी फंगस होगा, तभी ब्लैक और व्हाइट फंगस जैसे हमारे उसमें जी होता है वैसे बिल्कुल। आएगा। ऐसे ही अंगों के बारे में है, जिस किसी अंग में शरीर के पसीना ज्यादा आएगा, जैसे मोटे लोगों को होता है, उनको स्किन की डिजीज भी इसलिए ज्यादा होती है क्योंकि उनके अंगों में पसीना लग जाता है, वो जी। पहुंचते नहीं है। फिर कपड़े वही पहने रहेंगे 2-2 3-3 दिन तक। तो हमको साफ सफाई और नमी से इन पे ध्यान रखना है, नमी ना रहे और साफ सुथरे कपड़े पहने और सूखा रखें शरीर को। हाँ उसके लिए क्या करें, हम धूप में अवश्य बैठे। आप जो है 40 मिनट प्रतिदिन, सुबह की धूप गर्मी में और हाँ। जाड़ों में कभी भी बैठ सकते हैं आप। तो उस धूप से क्या होगा कि हमारा शरीर सूखा रहेगा और विटामिन डी बनेगा उसमें।
तो आप शरीर को सूखा रखेंगे और एक रगड़ा थेरेपी जो मैंने बताई, जी। तो शरीर सूखा रहेगा तो क्या होगा, आपको स्किन की डिजीज नहीं होगी और फंगस नहीं होगा। अब रहा वायरस का, वायरस क्या होता है, लो टेम्परेचर पे ज्यादातर पनपता है। जी। जैसे आपने देखा होगा जाड़ों में हाँ। सर्दी जुकाम ज्यादा होता है, हाँ हाँ हाँ। क्योंकि वो वायरस की वजह से होता है। और जहाँ चाय पी ली वहाँ आराम मिल जाता है आपको, या भाप ले ली तो आराम मिल जाता है। तो भाप क्या है, टेम्परेचर आपने बढ़ा दिया नाक का, मुंह का, गले का, तो आपको आराम मिल गया। तो आप ये छोटी सी चीज अगर कोई पकड़ ले आदमी, तो आपको बीमारी नहीं होगी। आप गर्म, अब यह क्या मैंने देखा है, बहुत से लोग ठंड में आइसक्रीम खा रहे हैं, बहुत से लोग ठंड में बर्फ खा रहे हैं, है नहीं, तो क्या होगा, आप बीमार पड़ जाएंगे, वायरस आप पे अटैक कर देगा। तो इसलिए अधिकांश वायरस, हर वायरस की बात नहीं कर रहा, हर वायरस की बात, ज्यादातर वायरस लो टेम्परेचर पर सर्दी में ये ज्यादा अटैक करते हैं। हाँ। इसलिए आपको गले की बीमारी होती है, बिल्कुल। और जो फंगस होता है वो नमी से होता है। तो दो चीजों को, बेसिक चीजें समझ लेगा तो उसको बीमारी उसी तरह नहीं होगी, हाँ। क्योंकि वो नमी से बचेगा और ठंडी चीजों से बचेगा, हाँ। तो आराम हो जाएगा। ना वायरस इन्फेक्शन होगा, ना उसको ब्लैक फंगस लगेगा, ना व्हाइट फंगस लगेगा। अब मैं उसका उदाहरण देता हूँ, जी। आप 2 डबल रोटी ले लीजिए पीस, एक डबल रोटी के पीस को थोड़ा सा आप पानी में भिगो के रख दीजिए, एक को सूखा रख दीजिए, तो बताइए फंगस किसमें जल्दी लगेगा? जो भीगा ये रहेगा। लगेगा, किसमें लगेगा फंगस जो बताइए? जो जो भीगा रहेगा। जो भीगा रहेगा। हाँ। और सूखे में नहीं लगी, क्यों नहीं लगी भाई? क्योंकि वो इसलिए आप उसको ये सूखा फंगस रखा। उसी में ग्रोथ करता है। ऐसे ही जो है नाक में जो मरीज 4 दिनों इलाज कराते हैं, कोरोना का मरीज देखा आपने, हाँ। उसके नाक में नली लगी हुई है, हाँ। उसको क्या है, ऑक्सीजन जा रही है और वो नमी जा रही है। हाँ। तो नमी जाने से ज्यादा दिन तक सफाई नहीं हुई उस जगह, तो वहां ब्लैक फंगस, व्हाइट फंगस, ये सब आ गई। अब आप कहेंगे इसका बचाव कैसे है? हाँ। बचाव ऐसे है, आप उस ट्यूब को या तो डेली बदले, हाँ। या 2-3 दिन में बदल दे, या उसका जो है नाक में ऐसा ड्रॉप डाल दे, या सरसों का तेल लगा दे, या घी लगा दे, वहां नमी खत्म हो जाएगी और वहां तैलीय पदार्थ लगने से वो फंगस वहां नहीं होगी। कैसे? उसको समझने की बहुत अच्छी तरकीब है जी। कि एक आपने पानी में भिगो कर रख दी डबल रोटी, हाँ। एक आप घी में भिगो कर रख दे, हाँ। एक सूखी रख दे, तो घी वाली उसमें फंगस नहीं होगा, जी। क्योंकि उसको वातावरण घी का नहीं मिला। अब पानी वाला वातावरण में होगी। हाँ। ऐसे ही नाक में आपने तेल डाल दिया, घी डाल दिया, तो क्या होगा, वहां फंगस नहीं होगी, तो उससे बचाव हो जाएगा। और बहुत सिंपल चीज है। अब लोग कहेंगे ना हमें ये नहीं मिल रहा, हमें वो नहीं मिल रहा, तो मैं बहुत सिंपल बात बताऊँ, बोरोलिन आती है, हाँ। बोरिक एसिड प्लस उसमें वो ग्लिसरीन मिला ली उसकी, तो वो मिला के लगा लीजिए। नहीं है सरसों का तेल लगा लीजिए, नहीं है तो देसी घी लगा लीजिए। बहुत सिंपल इसका तरीका है, ब्लैक फंगस और कोई भी तरह के फंगस से आप बच जाएंगे। डॉक्टर साहब, पानी का बचाव, नमी, पानी से नमी उससे बच रहा है, फंगस से बच जाएगा। आपने बहुत महत्वपूर्ण बात, और डॉक्टर साहब हम आपको सैल्यूट करते हैं कि आप जिस तरीके की प्रैक्टिस कर रहे हैं। बहुत कम मुझे लगता है ऐसे डॉक्टर्स अभी हैं जो इस तरीके की प्रैक्टिस आज के ऐसे समय में कर रहे हैं। हालांकि डॉक्टर फ्रेटर्निटी ने जिस तरीके से काम किया है पूरी दुनिया में, वो अपने आप में काबिल तारीफ है। लेकिन जिन चीज़ों को आप समझते हुए, क्योंकि इलाज इतना महंगा आज के समय में हो गया है, वो हर किसी के बस की बात रही नहीं। तो ऐसे में अगर आप इस तरीके की चीज़ें कर रहे हैं डॉक्टर साहब, तो आपका काम जो है वो काबिल तारीफ, आपकी पूरी प्रैक्टिस। मैंने क्या हुआ जी, ये मैंने प्रोटोकॉल बना के लगाया हॉस्पिटल से कि आप ब्लैक फंगस और व्हाइट फंगस से बहुत सरल तरीके से कैसे बचें। जी, इसका मैंने पॉइंट्स लिखे थे और अतरौली में अभी भी लगा हुआ है सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में। जी, एक बार जी। मैं गया था वहाँ पर, हाँ। तो मैंने इसका प्रोटोकॉल को बना के टाइप करवा के लगाया हुआ है। हाँ। और वहाँ लगा हुआ, अभी भी लगा हुआ है। तो ब्लैक फंगस होगा ही नहीं, और उसके लिए बहुत सिंपल तरीका है, सरसों का तेल लगा। ये आपने बड़ी महत्वपूर्ण बात, और मुझे लगता है कि हर किसी के घर में ही इन तमाम चीज़ों का इलाज है। और आपने जो चीज़ें बताई डॉक्टर साहब, वो आप बीमारी होने से पहले ही सारा इलाज बता रहे हैं कि बीमारी आएगी ही नहीं नजदीक, तो उसको ठीक करने की जरूरत ही नहीं रहेगी। एक और दर्शक हमारे साथ, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। डेफिनेटली सर, ये सच में एक ऐसा मूल मंत्र हो सकता है। आज हमारे तमाम दर्शक जो देख रहे होंगे इस कार्यक्रम में, आपकी बातों को सुन रहे होंगे, तो मुझे लगता है कि इसी तरह से आपका फंगस भी नहीं होगा। हाँ। आपका जो फंगस जो आपको बताया स्किन डिजीज, हाँ। स्किन डिजीज का जो इलाज है
हाँ। पता क्या, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर के लिए एक हमें सूखा तौलिया चाहिए, हाँ लोहे वाला नहीं, जी। अंगूठे टाइप का, जिसमें रगड़ने से स्किन छिल जाए, हाँ। सूख जाए, हाँ। और सूखा तौलिया हो, हम्म। तो मैं जानता हूँ कि दवाई की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। हम्म। ये रगड़ा थेरेपी बहुत कामयाब है स्किन डिजीज सही करने में। चलिए, आज के मुझे लगता है आज की आपसे इस पूरी चर्चा में डॉक्टर साहब रगड़ा थेरेपी एक जो है मूल मंत्र निकल करके आ रहा है, और दर्शक इस बात को गांठ बांध कर रख लें। थेरेपी नहीं है कोई और इंडिया में, नहीं बिल्कुल डॉक्टर साहब, और मुझे लगता है सभी दर्शकों को इस पॉइंट को गांठ बांध कर रख लेना चाहिए, रगड़ा थेरेपी को वो अपनाएं तो बहुत सारी बीमारियों से वैसे ही बच जाएंगे। एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं जींद से। डॉक्टर साहब, एक दर्शक और जुड़े हमारे साथ जींद से। आप जुड़ गए, अपना नाम बताइए और अपनी बात, अपना सवाल आप रख सकते हैं, डॉक्टर साहब से पूछ सकते हैं। सुरेश ना, आप सुन रहे हैं तो आप अपने टेलीविजन की आवाज को पहले कम कीजिए और फिर अपना सवाल पूछिए। नमस्कार डॉक्टर साहब। नमस्कार। हेलो। जी जी बताइए। नमस्कार जी। यूरिन के साथ प्रोटीन निकलता है जी, इसके बारे में पूछना था। चलिए ठीक है, उनका सवाल। देखिए, नॉर्मली यूरिन के साथ प्रोटीन नहीं निकलता। आप जब चेक कराएंगे तो यूरिन के साथ प्रोटीन नहीं निकलेगा, परंतु कुछ बीमारियां हैं उसमें निकलता है। जैसे किडनी की बीमारी है, आपको डायबिटीज है जो अनकंट्रोल्ड है, आपके बीमारी है उसको आपने कंट्रोल नहीं किया, तो उसमें फिर प्रोटीन जाने लगेगा, जो कि एक चिंताजनक विषय है। तो इसको ठीक करने के लिए, अगर आपको डायबिटीज है, आपको किडनी कोई प्रॉब्लम है, तो आपको इसको पहले जांच करानी पड़ेगी। जांच करा के देखिए और उसको कंट्रोल करिए। कंट्रोल कर लेंगी तो ये प्रोटीन निकलना बंद हो जाएगा, तो कोई बोल। चलिए, ये डॉक्टर साहब आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, और हम उम्मीद करते हैं कि हमारे दर्शकों को बहुत सारी जानकारियां मिली हैं जो अपने आसपास ही चीज़ों को ध्यान में रख करके वो अपने आप को ठीक रख सकते हैं। आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर राजेंद्र, आप जुड़े। तो डॉक्टर राजेंद्र ने एक बड़ी महत्वपूर्ण बात बताई है, प्रिकॉशन इज़ बेटर देन क्योर। हालांकि ये बात हम में से हर कोई जानता है, समझता है, लेकिन अगर इन चीज़ों को हम अपने जीवन में अपनाने लग जाएं तो शायद बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जिनको हम अपने नज़दीक आने से पहले ही रोक सकते हैं, और किसी भी तरीके के वायरस के अटैक से भी अपने आप को बचा सकते हैं, अपने इम्यून सिस्टम को मजबूत रख के। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार।